अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अली और ऐसी मास्टर में खुशामदीद। आज हम हाज़िर हैं नई वीडियो के साथ। तो आज हम बात करने वाले हैं कंप्रेसर के हवाले से। तो एक भाई ने कमेंट किया था कि हमारा कंप्रेसर जो है वो प्रेशर नहीं बनाता, चलता तो है लेकिन उसका प्रेशर नहीं है, उसको चोट देने से, हैमरिंग करने से उसके ऊपर जो है वो प्रेशर बनाता है। और फिर जब दोबारा रीस्टार्ट करते हैं तो वो जो है वो प्रेशर देना छोड़ देता है। तो इस पे उसने एक वीडियो का लिंक भी मुझे भेजा था, जो मैं आपको ये डिस्प्ले करवा देता हूँ कि ये आप देख सकते हैं कि उसने कहा था कि मैंने भी यही किया है, लेकिन कंप्रेसर जो है वो थोड़ी देर चलता है और जब रीस्टार्ट होता है तो वो प्रेशर छोड़ देता है। तो उसकी क्या रीज़न है? तो मैं इस पे जो है वो डिटेल वीडियो पहले भी बना चुका हूँ, लेकिन वो थोड़ी सी डिफरेंट थी। लेकिन ये हम इसके बिल्कुल जो है वो एक्यूरेट पॉइंट पे बनाएंगे कि इस कंप्रेसर के अंदर कौन सा फॉल्ट होता है जिसकी वजह से ये हमारा फॉल्ट आता है और ये कैसे हल हो सकता है, इसका हल क्या है, ये कैसे इसको सॉल्व किया जा सकता है परमानेंटली, ताकि आपके ये कंप्रेसर जो है जिसकी कॉस्ट तकरीबन पाकिस्तान के अंदर 70 से 80 हज़ार है 2 टन के, यानी कि रोटरी कंप्रेसर की इस वक्त जो जेन्युइन है। बाकी इसकी जो है बीपीआर तैयार किए जाते हैं वो बिल्कुल ओरिजिनल आपको फील ही नहीं होता। तो वो तकरीबन आपको 35 से 40-50 हज़ार की रेंज में जो है वो 2 टन का कंप्रेसर मिल जाता है। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर चैनल पे नए हैं तो, और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि ये फॉल्ट आपको क्लियर हो जाए कि ये फॉल्ट जो है वो आता क्यों है, इसके अंदर क्या मसला है, क्या फंक्शन है जिसकी वजह से ये फॉल्ट आता है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो यहाँ पर ये हमारे पास है 2 टन का जो है वो रोटरी कंप्रेसर। तो ये अभी तो ठीक है, लेकिन इसके सामने मैंने कट करके रखा हुआ ये कंप्रेसर। तो इसमें सेम प्रॉब्लम है कि ये प्रेशर नहीं बनाता, ठीक है, और मतलब कि इसको चोट देने पे वक्ती प्रेशर बनाने लग जाता है। तो जब इसको रिस्टार्ट करते थे तब ये जो है वो प्रेशर छोड़ देता था। तो इसके क्या रीज़न है तो मैं आपको करीब करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको बेस से काट लिया है, ठीक है, यहाँ से इस जगह से मैंने इसको कट कर लिया था। तो अभी मैं इसको जो है इसके स्क्रू खोल के आपको इसके इंटरनली जो है वो इसके वाल्व का मुआयना करवाता हूँ कि इसमें आखिर फॉल्ट क्या आता है जिसकी वजह से ये प्रेशर जो है देना छोड़ देता है। तो ये इसकी है बेस प्लेट। तो मैं इसको ज़रा हटा लेता हूँ, ये इसके अंदर बुश लगा होता है। तो यहाँ पे मैं इसका ज़रा आपको इंटरनली रिव्यू करवा के आपको बता देता हूँ कि ये किस तरह जो है वो वर्किंग करता है। तो व्यूअर्स, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारी शाफ्ट लगी हुई है जो हमारी अंदर मोटर से बाहर की तरफ आती है। तो ये रोटेट कर रही होती है, ठीक है, और हमारा जो सिस्टम है, आप अगर यहाँ पे इसका डिस्चार्ज लाइन से प्रेशर देखेंगे तो प्रेशर नहीं देगा, सक्शन लाइन से सक भी नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि हमारी ये शाफ्ट जो है वो घूम रही होती है, रोटरी एम्पेयर भी ले रही होती है। वैसे नॉर्मली तकरीबन जो है वो 3-4 एम्पेयर तक लेती है, 2 टन के 5 तक भी लेती है, ठीक है, नॉर्मल एम्पेयर, ठीक है। लेकिन नॉर्मली हालत में ये घूम रही होती है और प्रेशर नहीं बना रही होती। उसका क्या रीज़न है कि जब हम इसको छोड़ देते हैं तब ये प्रेशर जो है वो क्रिएट करती है। अभी इसके अंदर थोड़ी सी डस्ट है जिसकी वजह से ये प्रॉपर घूम नहीं रहा। तो इसके अंदर ये बुश लगा होता है, ये आप देख सकते हैं। ये इसके अंदर बुश लगा होता है और ये इसका होता है ब्लेड, ठीक है, जो हमारे प्रेशर ब्लेड होता है। ये इसकी वजह से प्रेशर जो है वो रोटरी कंप्रेसर के अंदर क्रिएट किया जाता है, बनाया जाता है। तो ये जब खाली घूम रही होती है इस तरह से, तो ये खाली इस तरह घूम रही होती है, ठीक है। तो इस वजह से ये जब खाली चल रही होती है तो आपका खाली कंप्रेसर चल रहा होता है। ये वॉल्व तब घूमता है जब आप इसको छोड़ देते हैं तो ये घूमने लग जाता है इसके साथ। तो जब जो है वो रोटरी रीस्टार्ट होती है तो ये स्टक हो जाता है और ये आपकी सिर्फ शाफ्ट जो है वो इसके अंदर ऐसे घूमती रहती है और प्रेशर नहीं बनता। क्योंकि ये जो ब्लेड होता है इसके बैक साइड पे स्प्रिंग होता है, जो मैंने अभी निकाला हुआ है यहाँ से। इसके बैक साइड पे ये स्प्रिंग जो होता है ये इसको ऐसे आगे पुश करके रखता है, ठीक है, यहाँ पे इसको आगे पुश करके रखता है। तो जब भी हमारा जो ये वाला उभरा हुआ एज है हमारे ये वाला, ये इस बुश को इस तरफ दबाता है तो यहाँ से डिस्चार्ज लाइन बनती है और दूसरी साइड से यहाँ से सक्शन लाइन आती है, ठीक है। तो इसके बैक साइड पे जो स्प्रिंग होता है वो जब टूट जाता है तो ये ब्लेड हमारा पीछे की तरफ यहाँ पे स्टक हो जाता है। तो यहाँ पे जब स्टक हो जाता है ब्लेड, तो इस वजह से
ये सिर्फ रोटर घूमता है और ये बुश जब आप चोट लगाते हैं तो साथ रोटेट करने लग जाता है, ठीक है। लेकिन फिर भी ये प्रेशर नहीं बनाता, कम बनाता है पूरा प्रेशर। अगर आप इसके डिस्चार्ज लाइन पे दबा के रखें थोड़ी देर तो प्रेशर छोड़ जाएगा। तो इसका यही फॉल्ट होता है कि जब ये स्प्रिंग टूट जाता है तब आपका एयर कंडीशन जो है वो रोटरी कंप्रेसर जो है वो प्रेशर छोड़ देता है, तो खाली जो है वो घूमने लगता है। अगर इसके अंदर ऑयल नहीं है, ओवर हीट हो कि तभी स्प्रिंग टूट जाता है। अगर कंप्रेसर हमारा ज़्यादा टाइम चल चुका है, काफ़ी पुराना कंप्रेसर हो गया, तब भी ये स्प्रिंग जो है वो टूट जाता है। तो अगर आप कंडेंसर की प्रॉपर सफाई नहीं करते आउटडोर की, तब भी जो है आपका कंप्रेसर ओवर हीट हो के उस स्प्रिंग को तोड़ देता है, ठीक है। तो ये चंद एक वजूहत हैं जिनकी वजह से हमारा स्प्रिंग टूट जाता है और छोड़ देने पे ये प्रेशर बनाने लग जाता है, क्योंकि ये इसका बुश जो है वो साथ इसके घूमता है प्रॉपर इस तरह। तो छोड़ देने पे ये क्या होता है कि घूमने के साथ साथ ये हल्का सा आगे हो जाता है और आपको हल्का फुल्का डिस्चार्ज प्रेशर मिलने लग जाता है। लेकिन जब ये यहाँ पे आके एक्यूरेट पोजीशन में आके यहाँ पे आके इसको पुश कर देता है, अगर यहाँ पे अगर पीछे है तो ये मैं आपको दिखाऊँ कि यहाँ पे जब ये घूम के आएगा ऐसे, तो अभी मैं इसको साइड पे कर लेता हूँ। तो फ़र्ज़ करें कि आपका जब प्रेशर नहीं बना रहा होता तब ये इस पोजीशन में होता है और अंदर इसके जो है वो बुश घूम रहा है। जब आप इसको चोट देते हैं, चोट देने से क्या होता है कि ये इसके आगे की तरफ बढ़ जाता है और जो है वो प्रेशर बनाने लग जाता है। लेकिन जब ये यहाँ पर आके स्टक होता है, रुकता है, तो ये जो है वो हमारा बुश पीछे की तरफ बढ़ जाता है और यहाँ से फिर सक्शन और डिस्चार्ज जो है वो क्रिएट नहीं होती, जिसकी वजह से ये हमारा प्रेशर जो है वो छोड़ देता है। तो ये फॉल्ट था जब आप चोट देने से आपका कंप्रेसर जो है वो चलता है या प्रेशर छोड़ देता है। तो आपको खोलना है, यहाँ से कट करना है, कट करके ये इसकी जो है प्लेट खोलनी है, ठीक है। इसके नीचे ये वाले जो है डोम एल की बनी होती है, ये वाले बोल्ट्स होते हैं इसके अंदर लगे हुए अक्सर, तो ये वाले खोल के आपने इसको अंदर से निकाल लेना है, ठीक है। इस पर डिटेल एक वीडियो निकालने का तरीका कैसे है, ठीक है। इसके अंदर मैंने स्प्रिंग डाला था, वो सारी डिटेल मैंने वीडियो बनाई है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो इसके स्प्रिंग डालना और उसको एडजस्ट करना, ये मैंने उसके अंदर प्रॉपर बताया था। तो इस वजह से ये फॉल्ट आता है। इसके अंदर और कोई ऐसी फ़िलासफ़ी नहीं है जिसकी वजह से ये इसका जो है वाल्व काम छोड़ जाए या मतलब कि ये ख़राब हो जाए। तो ये सिर्फ स्प्रिंग के डैमेज होने से ये वाला फॉल्ट आता है। तो उसके बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये इसकी बेस प्लेट है, ये जब भी आपने इसके ऊपर लगानी है तो इसके स्क्रूज़ जो है वो अच्छी तरह आपने टाइट करने, इसके अंदर स्पेस नहीं छोड़नी। अगर इसके अंदर स्पेस छोड़ी तो आपका प्रेशर जो है वो इसके एज से यहाँ से लीक होने लग जाएगा, ठीक है। और प्रॉपर जो है वो आपको प्रेशर नहीं मिलेगा डिस्चार्ज लाइन के ज़रिए। तो इन बोल्ट्स को आपने अच्छी तरह टाइट करना है, पूरी जान लगा के टाइट करना है, ठीक है, ताकि इसके अंदर जो है वो कोई भी स्पेस ना रहे। तो ऑयल लगा लें थोड़ा सा उसके अंदर जो है वो कंप्रेसर का ऑयल लगा के, उसके बाद इसके जो स्क्रू हैं वो टाइट करें ताकि वो यानी कि उसके अंदर एडजस्टमेंट जो है वो फिलिंग है वो ऑयल की हो जाए और फिर इसको जो है वो अच्छी तरह टाइट कर दें। तो ये थी इसकी वीडियो इस फॉल्ट की। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ आ गया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे दोस्तों तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। दुआ में याद रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।